हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे काढ़ा, गुड़ वाली काढ़ा जो कि कफ रिलीफ करता है। चलो इसके प्रिपरेशन देखते हैं। सबसे पहले तो हमने जाके तुलसी को तोड़ा जो हमारी छत पे लगा हुआ था, ये देखें। फिर हमने पुदीना को भी तोड़ लिया, थोड़े से पत्ते। अब काढ़ा के प्रिपरेशन के लिए थोड़ा सा अदरक, तुलसी, पुदीना, थोड़ा सा कोरिएंडर सीड, थोड़ा सा ब्लैक पेपर, थोड़ा सा हल्दी, ज़ीरा और गुड़ को लेना है और इसको अच्छी तरीके से मोटर एंड पेस्टाल में क्रश करना है। अब 500 ml वाटर में हमने आधा गुड़ को उबाल लिया था। ये जब बॉईल होगा, गुड़ तो घुल गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे वो जो हमने क्रश करके रखा है, उसको हम इसमें ऐड कर लेंगे और बॉईल करेंगे। जब गुड़ डिज़ोल्व हो जाए तो उसको छान लें और इसको गरम गरम पी लें। और टेस्टी भी लगता है और कफ रिलीफ भी हो जाता है।